वाला कमाने लगा ज्यादा, जिसकी क्वालिफिकेशन पूछो तो पढ़ा लिखा आधा। उधर पापा बोले बेटा जा पर रिक्शा में ध्यान दे, बट बेटा क्या कर रहा है, प्रतीक्षा को रिक्शा में दे रहा है शिक्षा। बहुत हार्ड था फिजिक्स और मैथ्स पास करना। हाथ में था क्वेश्चन पेपर, आंख में था झरना। आंसू के टेंशन ये था पासू के फेलू। बाजू के लोग पूछे क्या है रिजल्ट, ले बेटा 12वीं फेल। लगा नवरत्न तेल, मेरी जिंदगी एक खेल की तरह मुझे बैट लेके पेलने लगी है उसे। मामा बनने बोले कल्लू बन जाऊंगा, तू चाहे तो तेरा पल्लू बन जाऊंगा। मलयालम होगी तो मल्लू बन जाऊंगा, तेलुगु रहेगी तो अल्लू बन जाऊंगा। तू बनाएगी तो उल्लू बन जाऊंगा, बेबी बाबा नहीं बल्लू बन जाऊंगा। लड़की पटाने में संजू बन जाऊंगा, शादी करने बोले सल्लू बन जाऊंगा। हाँ आँख बंद नाक बंद, खोटा खोटा बात बंद, बनना है तो बाप बन, छोटे थोड़ा शाप बन। 4 जन जब करेंगे तेरी बुराई, तब समझ जाना कि तू बेटा मचा रहा है तबाही। ओ भाई दाई या बाई तुम काहे खो जाए, जब जाना आगे है तो नजरे कर दे माइक्रोफाइल। दूर से भाई हाँ घूरते जाए, हाँ दूर से खोटा घमंड आने मत देना बेटा तू भूल से। ऊपर से हूँ खतरी लेकिन अंदर से हम फूल थे, सबके लिए मैंने जो जो किया सब वो भूल गए। मैं हूँ वो हूँ जो हूँ मैं हूँ वो हूँ जो हूँ मैं सच शॉट देने आया सीधा पच पच। अपने काम पे ध्यान दे क्यों घोटा करता मच मच बच कितने सारे परेशानी रास्ते में। भाई लोग चल बहुत हार्ड क्या, बहुत हार्ड क्या, बहुत हार्ड। तू लटका के झटका के चलती है भटका के ध्यान मेरा। तेरे इस चलने पे मैंने कुछ लिखा है, पब्लिक को दे दूंगा ज्ञान तेरा। ओ मैडम जी मैं तेरा भाई नहीं है, धीरे चल कोई घाई नहीं है, बस इतना ही। It is so bad. These rappers busy choosing their topics. I'm writing comics. I think you people having the fever, go get a tonic. My fans got all my symptoms. Emiway disease is chronic. Yeah, I'm a Eminem fan. I'm going supersonic. Some gonna face the money, some gonna get the money, some gonna write song. Bitch, money, I'm gonna if you're gonna keep it on a ready for time. तेरी माँ का सके ना जो भी तेरे पीछे भागा उसमें नहीं बोला फट रुकने को, फट रुकने को। खुदा के अलावा कौन बोला तेरे को किसी के सामने झुकने को। लेकिन मैंने तेरा भाई बहुत कुछ कह